लगता है तूफान आने वाला है। मौसम बड़ा खराब हो रहा है। मेरे को भी ऐसा लग रहा पापा। अरे बेटा हंक, साइकिल मत चलाओ, तूफान आने वाला है। ओके ओके, हाँ नहीं चला रहा हूँ। नहीं बाबूजी नहीं, लगता है पत्थर का पुल बनवाना पड़ेगा। हाँ बेटा, मैं भी ये सोच रहा हूँ, पत्थर का ही पुल बनाना पड़ेगा।
या, या।